लगता है कोई याद कर रहा है। नहीं, साइंस ये नहीं मानता। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। जब हम जल्दी जल्दी खाना खाते हैं या ज्यादा हवा निकल लेते हैं तो हमारे डायफ्राम को झटका लगता है। डायफ्राम हमारी सांस लेने वाली मांसपेशियां होती है। जब झटका लगता है तो डायफ्राम सिकुड़ जाता है। इसकी वजह से एकदम से बहुत सारी हवा अंदर जाती है। वोकल कॉर्ड या गला बंद हो जाता है, जिसकी वजह से एक हिक की ध्वनि आती है, जिसे हम हिचकी कहते हैं। ये कार्बोनेट ड्रिंक्स पीने, जल्दी खाना खाने या अचानक हंसी से बढ़ सकती है। इससे बचने के लिए कार्बोनेट ड्रिंक्स कम पियो, खाना धीरे धीरे खाओ, या फिर जब हिचकी आए तो धीरे धीरे पानी पीने से भी ये रोक सकते हैं। तो अगली बार अगर हिचकी आए तो ये मत सोचना कोई याद कर रहा है। ये आपके डायफ्राम की छोटी सी मस्ती है।